अस्सलामुअलैकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप? उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज हम आलू के समोसे बना रहे हैं। देखें, अल्हम्दुलिल्लाह से ये इतना टेस्टी मसाला है। जब आप इसको एक दफ़ा खाएंगे तो आपको बहुत ज़्यादा मज़ा आएगा और आपको बहुत ज़्यादा ये पसंद आएंगे। आइए तो फिर चलते हैं रेसिपी की तरफ। रेसिपी पर जाने से पहले प्लीज़ आप मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और बेल आइकन के बटन को भी दबा दीजिएगा, जिससे मेरी हर आने वाली वीडियो जो है आप तक आसानी से पहुंच सकेगी। मेरे हर देखने वाले को थैंक्स कि आपने मेरे चैनल को लाइक किया। चलते हैं रेसिपी की तरफ। डो बनाएंगे, उसके लिए हमने 2 कप मैदा लिया है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारे 2 कप जो है मुकम्मल हो चुके हैं। प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर कीजिएगा। इनको लाजमी प्रेस कीजिएगा ताकि मेरी मज़े की रेसिपी आप आइंदा देख सकें। अब हम डालेंगे इसमें 1/2 चम्मच नमक। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थोड़ा ज़ीरा डालेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, जिससे इसके जायके और खुशबू में बहुत ज़्यादा इजाफा होगा। मिक्स कर देंगे इसे। पानी डाल देंगे जितनी ज़रूरत हो। इसकी हमने बहुत ज़्यादा सख्त डो बना लेनी है। पानी थोड़ा थोड़ा करके शामिल करेंगे और इसको अच्छे तरीके से सख्त गूंद लेंगे। जितना हम एक नॉर्मल आटा गूंदते हैं उससे सख्त होना चाहिए। ये देखें कैसे हमारा धधरा से ये आटा जो है गूंद गया है। अब हम इसमें और पानी जो है शामिल नहीं करेंगे, बल्कि थोड़ा सा ऑयल लगाकर इसको अच्छे तरीके से इकट्ठा कर लेंगे और इसको गूंद लेंगे। जैसे जैसे गूंदेगा वैसे वैसे ये अपने किनारे छोड़ देगा और अपने आपके हाथों से भी चिपकना छोड़ देगा। मैं इसको थोड़ी देर रख दूंगी। रखने के बाद फिर दोबारा इसको इसी तरीके से गूंद लूंगी। मैं इसको 2 मिनट के लिए रेस्ट दे दूंगी। एक दफ़ा घी लगाकर और फिर इसको दोबारा से गूंद लूंगी और फिर हमारी डो तैयार हो जाएगी। फालतू आटा भी मैंने उतार के इसमें लगा दिया है और इसे मैं ढक दूंगी। जीरा मिक्स करने के बाद अब हम इसमें डालेंगे अजवाइन, थोड़ी सी 2 चुटकी के बराबर। अच्छे तरीके से मिक्स करने के बाद अब हम इसमें आधे से आधा कप देसी घी का शामिल कर देंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अजवाइन हमने इसलिए डाली है क्योंकि ये समोसों को जल्द हजम करने में मदद देती है और आपके समोसे जो हैं ये आपको भारीपन महसूस नहीं होने देंगे। फिर अजवाइन से इसका ये फ़ायदा होता है। अच्छे तरीके से हम इस मैदे को अब मिक्स करेंगे ताकि ये जो
हमने देसी घी डाला है, ये अच्छे तरीके से मैदे में एक दूसरे में शामिल हो जाए। ये देखें कितने अच्छे तरीके से हमने इसको मिक्स किया है। जितने अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे उतने ही अच्छे आपका समोसों के लिए जो है ये डो बनेगी। अब हम इसे इकट्ठा करके देखेंगे। देखें, ये देखें कितने अच्छे तरीके से इकट्ठा हो रहा है। अच्छे तरीके से मिक्स करने के बाद अब हम इसमें ये देखें डो हमारी अल्हम्दुलिल्लाह से कितने अच्छे तरीके से तैयार हो चुकी है। इसने किनारों को कितने अच्छे तरीके से छोड़ दिया है। अब हम डो को रख देंगे और अब इसके फिलिंग का मसाला तैयार करते हैं। आधा किलो आलू लिए हैं जो कि बॉईल करने के लिए रख दिए हैं। ये दरमियान से इसलिए मैंने कट नहीं किए हैं क्योंकि ये जल्दी बॉईल हो जाएंगे। आलू हमारे बॉईल हो चुके हैं। अब हम इनका छिलका उतार लेंगे। आलू को हमने ज़्यादा पकाना नहीं है। आलूओं को हमने इस तरह बारीक कटिंग कर लिया है। अब हमने कढ़ाई में 2 से 3 चम्मच ऑयल डाला है। जैसे ऑयल गर्म होगा हम इसमें जीरा डाल देंगे। 1 चम्मच भर के जीरा डाल देंगे। जब जीरा पकने लगेगा तो हम इसमें थोड़े से प्याज 1 से 1.5 अदद या 1 अदद पूरा बड़ा साइज का ऐसे मैंने चॉप कर लिया था, ये डाल देंगे। और साथ इसमें मसाले डाल देंगे। ये मैंने हरी मिर्चों का पेस्ट डाला है। थोड़ा फ्राई कर लेंगे इसको। प्याज को हमने गलाना नहीं है, सिर्फ इसका पानी खुश्क करना है। अब हम इसमें डालेंगे नमक हस्बे ज़रूरत, सूख मिर्च हस्बे ज़रूरत, सूखा धनिया थोड़ा ज़्यादा डालेंगे, थोड़ा थोड़ा मोटा कुटा हुआ है ये। और 1 से 1.5 चम्मच हमने चाट मसाला डाल दिया और इसके साथ ही सब्ज़ धनिया डाल देंगे और इसे भी फ्राई कर लेंगे ताकि सब्ज़ धनिया का पानी भी अच्छे तरीके से खुश्क हो जाए। चाट मसाला मैंने थोड़ा सा और शामिल किया है, आप अपनी पसंद के हिसाब से डालिएगा। अगर आप कहेंगे तो मैं आपको चाट मसाले का भी होममेड चाट मसाला जो कि बहुत मज़े का बनता है, ये मैं अपने घर में खुद बनाती हूँ। अब हम इसमें आलू को शामिल कर देंगे। अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे कि तमाम मसाले जो है इसमें अच्छे तरीके से हल हो जाएं। थोड़ा आलूओं को साथ साथ कुचलते रहेंगे, ज़्यादा बारीक नहीं करना है।
हमारे आलूओं का मिक्सचर बनके तैयार हो गया, समोसा आलू मिक्सचर। ये देखें, ये हमने इसको इतना मैश कर लिया, इसको ज़्यादा मैश नहीं करना वरना ये लई की शक्ल बन जाएगी। मैंने इसके अंदर, मुझे सुर्ख मिर्च कम लगी थी, मैंने इसके अंदर सुर्ख मिर्च थोड़ी सी और डाली है और थोड़ा सा चाट मसाला भी और डाला है, क्योंकि मुझे ज़्यादा खट्टा पसंद है। आप अपनी मर्जी के हिसाब से ज़्यादा कम कर सकते हैं। चलिए अब इस मसाले को ठंडा होने देते हैं। समोसों की डो हमारी अच्छे तरीके से सेट हो चुकी है, ये देखिए। अब हम इसे दोबारा से थोड़ा सा करके और इसके ऐसे पेड़े बना लेंगे इक्वल साइज के। ये देखिए, 2 कप मैदे में मेरे पास जो हैं 6 पेड़े जो हैं हमने बनाए हैं, जिसके हमारे 12 समोसे बनेंगे। ये हमने पेड़े बना लिए हैं, इसे अब हम थोड़ी देर ढक देंगे ताकि ये थोड़े नरम हो जाएं। अल्हम्दुलिल्लाह, ये देखें, ये रोटी मैंने बेल ली है। अब इसके ऊपर मैं कुछ आटा लगा दूंगी और इसे दरमियान से काट लूंगी। इकट्ठा करके रख देंगे। बाकी भी अब हम इसी तरीके से बेल लेंगे। ये देखिए, ये एक पेड़ा लेकर मैंने उसको बेलना शुरू कर दिया है। मैदा लगा लेंगे और फिर उसको बेलना शुरू कर देंगे पेड़े को। हम इसे इतना बेलेंगे कि ये एक हमारी बारीक सी पतली सी जो है रोटी बन जाए। इतना ज़्यादा भी नहीं बेलना कि ये फटने लग जाए। ये मैं परात पर बेल रही हूँ, आपके पास जो भी चीज़ अवेलेबल हो आप उसके ऊपर बेलिएगा। ये मैं इसलिए बेल रही हूँ ताकि जिन लोगों के पास शेल्फ नहीं है या वर्कमेट नहीं है, अल्हम्दुलिल्लाह हमने तमाम समोसा पट्टियाँ जो हैं ये देखिए ये अच्छे तरीके से बेल ली हैं और इसको आधा आधा करके हमने इकट्ठा करके रख दिया है। अब हम इसे रुमाल से ढक के रख देंगे। ये हम एक पट्टी उठाएंगे और इसके चारों तरफ पानी लगा लेंगे। हाथ पे रख के दूसरे हिस्से को उसके ऊपर चिपका देंगे। ये देखिए, अब हम इसमें अपना आलू का मिक्सचर डालेंगे। आपको चाहिए हो उतनी डाल देंगे।
नीचे से भी अच्छे तरीके से कवर कर देंगे। ये हमारा समोसा तैयार हो चुका है। इसी तरीके से हम बाकी बना लेंगे। ये हमारे तमाम समोसे बनके तैयार हो चुके हैं। अब हम इनको फ्राई करेंगे। यहाँ पर ऑयल हमारा गर्म हो चुका है। अब हम इसमें एक एक करके समोसा डाल देंगे। घी हमारा बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए और ना ही ठंडा होना चाहिए। एक दफ़ा जब गर्म हो जाए तो फिर हम आग को हल्की कर देंगे ताकि ये अंदर तक से जो है अच्छे तरीके से पक जाए। ये देखिए अब हमारे समोसे फ्राई हो रहे हैं। देखिए आपको खुद पता चल रहा है कि ये कितने क्रिस्पी हैं। हालांकि अभी हमने इसकी कोई साइड वगैरह चेंज नहीं की है, लेकिन ऊपर से भी ये पकने लग चुके हैं। अल्हम्दुलिल्लाह देखें कितना अच्छा इनका कलर आया है। ये अब हमारे हल्की आग पर जो है फ्राई हो रहे हैं। देखें ताकि ये अच्छे से अंदर से भी पक जाएं। अल्हम्दुलिल्लाह समोसे हमारे देखें कितने अच्छे तरीके से फ्राई हो चुके हैं। अब हम इन्हें निकाल लेंगे। देखिए माशाल्लाह से ये जैसे देखने में अच्छे लग रहे हैं, वैसे खाने में भी उतने ही ज़्यादा मज़े के और क्रंची क्रिस्पी होंगे।